हेलो फ्रेंड्स, गाड़ी है मारुति ब्रेजा। और लास्ट वीडियो में आपने देखा इस गाड़ी में इस साइड से प्रॉब्लम आ रही थी, इस व्हील से आ रही है नॉइज़। लेकिन उस नॉइज़ को सर्विस सेंटर वाले सुन नहीं पाते या सुनना नहीं चाहते, जैसा भी है। लेकिन आज वो सारी चीज़ें क्लियर होंगी, क्योंकि आज मैं जा रहा हूँ सर्विस सेंटर और दूसरे सर्विस सेंटर आज जा रहा हूँ। उनसे देखता हूँ कि उनका क्या ओपिनियन है, क्या वो इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं, इसको कुछ रेक्टिफाई करते हैं या फिर नहीं करते हैं। जैसा भी होगा आपको डिटेल में बताऊँगा। कोशिश करूँगा कि रिकॉर्ड करके दिखाऊँ, लेकिन सर्विस सेंटर में कई बार रिकॉर्ड करना अलाउ नहीं होता है। साथ में एडी भी बैठा है। एडी हेलो कह दो। हेलो हेलो। देखो एडी अब हेलो बोलने लगा है क्लियर। और लास्ट वीडियो नहीं देखी तो एक बार वो नॉइस भी आपको सुना देता हूँ। अप डाउन में स्पीड ब्रेकर में इतनी जल्दी वो नॉइस नहीं है। नॉइस किस मूवमेंट पे है? जब हमारी गाड़ी ऐसे और ऐसे मूवमेंट करती है, यानी लेफ्ट और राइट को जब वेट शिफ्ट होता है तब वो नॉइस आती है। ये देखो, ये नॉइस आ रही है, गट गट सी नॉइस है, कुछ दबी हुई नॉइस है। बस इस नॉइस को ही मैं नोटिस कराना चाहता हूं। ये देखो, जब ये वेट शिफ्ट होता है ये नॉइस आती है, तो बस यही नॉइस है। तो ये देखो, नॉइस फील कर लिया आपने, वो दिखा भी दिया मैंने। और लास्ट वीडियो अगर आपने नहीं देखी होगी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, वो देख लेना। उसमें मैंने डायग्नोस करके भी दिखाया है कि एक्चुअल में नॉइस है कहाँ से। अब मैं आया हूँ दूसरे सर्विस सेंटर पे, वहाँ पे चेक कराता हूँ वो लोग क्या कहते हैं, क्या इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं, नहीं करते हैं, या फिर जैसा भी रहता है वो आपको मैं बताऊँगा। अभी आ गया है सामने सर्विस सेंटर, लेकिन हाँ, वीडियोग्राफी फोटोग्राफी यहाँ पे अलाउ नहीं करते ये लोग, इसलिए रिकॉर्ड नहीं कर पाऊँगा। कोशिश करूँगा आपको वो सारी चीज़ें मैं बाहर निकल के बताने की। और एक खास बात, मारुति का सर्विस एक्सपीरियंस मैंने बहुत ज़्यादा नहीं लिया है, वो भी सर्विस सेंटर का। तो आज सर्विस सेंटर का एक्सपीरियंस भी फील करूँगा कि यहाँ पे कैसा है। एक तो मैंने फील किया है, दूसरे वाले का फील करूँगा, फिर आपको बताऊँगा। और सर्विस देखिए मैटर करती है डीलरशिप टू डीलरशिप। ज़रूरी नहीं कि इस कंपनी की सर्विस अच्छी हो या उस कंपनी की अच्छी हो। कुछ लोग कहते हैं नहीं, टाटा की सर्विस बहुत बेकार है, मारुति की अच्छी है। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब बेकार होगी तो टाटा की भी बेकार होगी, और जब बेकार होगी तो मारुति की भी बेकार होगी। डिपेंड करता है कि आपका डीलर कैसा है। वो देखो जी, बोर्ड लगा है नो फोटोग्राफी नो वीडियोग्राफी। तो यहीं से कैमरा अपना ऑफ कर देते हैं। तो जी अभी 1 से 1.5 घंटा हुआ मुझे, और अब मैं निकल रहा हूँ यहाँ से बाहर चल के आपको बताता हूँ पूरी हिस्ट्री क्या है। और अभी देखो जी, प्रॉब्लम उनका कहना है कि सॉल्व हो गई है, लेकिन प्रॉब्लम मनवाने में कितना टाइम लगा वो बता देता हूँ आपको। देखो, ये ज़रूरी है इन चीज़ों को शेयर करना, और मेरा भी इन चीज़ों को फील करके एक एक्सपीरियंस आता है कि हाँ ठीक है, ऐसा होता है। क्योंकि मोस्टली मैंने सेकेंड हैंड कार ली है, यूज़ कार ली है, काम को खुद किया है। और जब मैं कार ले लेता हूँ नई ब्रांड न्यू, तो वहाँ वारंटी का इशू रहता है, और वारंटी है तो हमको चाहिए भी कि हम क्यों अपना करें। एक बार उनसे पूछें भाई साहब आप क्या देखते हो इसके लिए। और जब मैं वो चीज़ मैं पूछूंगा, मुझे पता चलेगा कि आप लोगों के साथ क्या होता है, आपके साथ क्या प्रॉब्लम फेस करने को मिलती है। वो सारी चीज़ें फिर मैं आने वाले वीडियोस में कवर कर पाऊंगा। अब देखो, प्रॉब्लम कहाँ थी उनको समझाने में मुझे टाइम लगा, और यही सेम प्रॉब्लम आप लोगों को भी आती होगी, क्योंकि उन लोगों का बिहेवियर ऐसा होता है, जल्दी वो समझना नहीं चाहते जब तक आप उस पॉइंट को पिन नहीं करेंगे। सबसे पहले तो मैंने उनको बताया जी देखो, ऐसे ऐसे नॉइस है इसमें, और आप एक बार इसको टेस्ट कर लो, व्हील को हिला के देख लो, पता चल जाएगा, यहीं पे प्ले मिलेगी। उन्होंने व्हील को हिला के देखा, बोले कुछ नहीं है जी, सब कुछ ठीक है। मैंने बोला साहब नहीं, देखो ना प्ले तो है इसमें, और अब उनको फील नहीं हो रही है। नहीं फील हुई, बोले रोड टेस्ट लेते हैं। तो फिर हमने कहा चलो ठीक है, रोड टेस्ट लेते हैं। अब रोड टेस्ट पे जब उनको मैं लेके गया, पहले तो वो लोग रोड टेस्ट लेते हैं, बड़े रफ तरीके से लेते हैं। मैं जिस प्रॉब्लम के लिए कस्टमर आया, आप उस प्रॉब्लम के ऊपर फोकस करो। आप क्यों अननेसेसरी एक्सेलरेट करना, उसको बिल्कुल कस के गियर डालना, टाइट एकदम भगाना दौड़ाना। और वो भगाने दौड़ाने में नॉइज़ भी नहीं आती। टैक्स ड्राइव शुरू हुई, टैक्स ड्राइव में उन्होंने पहले वैसा ही भगाना दौड़ाना शुरू किया। मैंने टोक दिया, भाई साहब ऐसा भगाओ दौड़ाओ नहीं, सिंपल जो आवाज़ नोटिस करा रहा हूँ उसको नोटिस कर लो और आप देख लो। उन्होंने गाड़ी चलाई, चलाने के बाद वो कहने लगे नहीं कोई नॉइस नहीं आ रही। नॉइस जबकि आ रही थी, मैंने उनको फिर बताया देखो ये नॉइस है। वो बोलते हैं ये टायर की नॉइस है। फिर मैंने थोड़ा हिंदी में समझाया, मैंने कहा भाई साहब, फिर मैंने उनको बताया देखो जी टायर की आवाज़ अलग होती है और ये आवाज़ अलग है। अब मुझे आप गाड़ी चलाने दीजिए और आप बैठ के फील कीजिए। फिर जब मैंने गाड़ी को ड्राइव किया और फिर उनको दिखाया, तब उनको आया हाँ नॉइस है। तो वो ठीक है जी, शॉकर माउंट की होगी। अभी भी वो शॉकर माउंट की तरफ जा रहे थे और बैलेंस रॉड की तरफ जा रहे थे।
अब देखो इन चीज़ों में ना हम अपना ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकते, उनकी जो चीज़ होगी वो करेंगे ही करेंगे। लेकिन हाँ, एक तरह का ये एक्सपीरियंस है कि ये लोग कैसे डील करते हैं कस्टमर को। और अगर इस जगह पे मैं नहीं होता या कोई नॉलेज वाला इंसान ना हो जिसको नहीं पता है, तो उसको ये लोग इस तरह से घुमा घुमा के भेज देंगे और उसको खुद ऐसा लगने लगेगा कि नहीं यार, मुझे मेरी गलतफहमी है, मुझे ऐसा फील हो रहा है कि ये नॉइस आ रही है या फिर ये कोई भी प्रॉब्लम है। अब जब उन्होंने नॉइस फील कर ली तो फिर लेके आए वर्कशॉप पे उन्होंने चेक किया, वही जो उनको लग रहा था, शॉकर माउंटिंग चेक की उन्होंने, बैलेंस रॉड चेक की। फिर मैंने बोला एक बार अब व्हील को हिला के चेक करो, तो एक दूसरे भाई साहब थे, वो दूसरे आए टेक्नीशियन, उन्होंने व्हील को हिलाया तो बोले हाँ जी व्हील में प्ले उनको मिल गई उस समय। और वो मैं स्टार्टिंग में ही बता रहा था, अब वो दूसरे तीसरे को नहीं मिलाता तो वो प्ले नहीं मिलती। तो प्ले है तो क्या करेंगे, अब उन्होंने क्या किया, व्हील बेरिंग में जो एक्सल लगा रहता है, एक्सल के ऊपर एक नट होता है, उस नट को टाइट किया तो प्ले कम हो गई, वहाँ पे प्ले खत्म हो गई। और जब प्ले खत्म हो गई तो फिर सीधी सी बात है, आवाज़ भी नहीं आएगी। लेकिन हाँ, एक चीज़ और रह गई यहाँ पे, जब भी व्हील बेरिंग का नट लूज रह जाए और गाड़ी उस पर चल जाए तो चांस होते हैं कि व्हील बेरिंग ख़राब हो जाए। अगर सही भी होगा व्हील बेरिंग और नट वो लूज रह गया तो आपका व्हील बेरिंग ख़राब होने के चांस होते हैं। मैंने उनको बोला था बेरिंग चेंज कर दीजिए, वारंटी में तो है। नहीं सर वारंटी में है, अभी बेरिंग की ज़रूरत नहीं है, खाली इससे हो जाएगा। तो मैंने बोला चलो ठीक है, अगर इससे हो जाएगा तो आप कर दीजिएगा। पहले मैं एक काम करता हूँ, आपको दिखा देता हूँ मैं किस नट की बात कर रहा हूँ, कहाँ प्रॉब्लम थी, आपको दिखा दूंगा तो फिर समझ पाओगे आप। लेफ़्ट व्हील है, व्हील कैप हटा देता हूँ ये। अब आप देखो नज़दीक से, ये बोल्ट टाइट होते हैं, ये पहिया यहाँ पे लगा हुआ है, ये आता है एक्सल जो हमारी गाड़ी को पावर देता है, और इसके ऊपर लगा हुआ है ये नट, इस नट की बात कर रहा था मैं। अब देखो ये नट था लूज़। कितना लूज़ था, इस नट को जब लगाते हैं तो लॉक किया जाता है, लॉक करने का ये पॉइंट है यहाँ पर देखो आप। और अभी देखो ये इन्होंने लॉक किया है, इससे पहले जो पॉइंट था वो ये पॉइंट था। अब देखो ये कन्फ्यूज़न भी नहीं है कि गाड़ी में चलने से नट लूज़ हो गया था, बिल्कुल भी नहीं, ये उतना ही आया था क्योंकि ये पॉइंट, ये वाला जो पॉइंट है उस समय यहाँ पे था, इतना लूज़ था, ये यहाँ पे था, होना इसको यहाँ पे चाहिए था। अब इन्होंने इस नट को टाइट किया, टाइट करने के बाद फिर से यहाँ पे पंच कर दिया। अब रही बात, देखो मैंने इसको खुद क्यों नहीं कर लिया, मैं उनको जाके बता रहा हूँ कि जी ये चीज़ में प्रॉब्लम है, आप इसको टाइट करो। क्यों नहीं किया मैंने, गाड़ी वारंटी में है और सर्विस सेंटर वालों की बातों का कोई तर्क नहीं होता, जब चाहे कोई भी तर्क दे देंगे। आपकी वारंटी वॉइड करनी होगी उनको तो वो कुछ भी बोल के कर देंगे। नट भी अगर टाइट करना है तो आप ही करो, कल को मैं करूँगा तो बोलेंगे नहीं जी आपने ऐसा कर दिया, आपने वैसा कर दिया, आप क्यों स्मार्ट बन रहे थे, ये भी हो सकता था। इसलिए मैं लेके गया कि नहीं जी आप ही टाइट करो। और सबसे मुद्दे की बात तो ये देखो, मैं पॉइंट पे पिन कर रहा हूँ, प्रॉब्लम आप डायग्नोस नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। एक बंदा आपको बता रहा है, पिन कर रहा है कि साहब ये है प्रॉब्लम, इसको देखो, फिर भी आप देखने को तैयार नहीं हो। आपको कम से कम देखना तो चाहिए, ये बता रहे हैं तो। आप कहाँ जा रहे थे, ये शॉकर लगा हुआ है, इसके ऊपर माउंटिंग होता है, यहाँ जा रहे थे, इस शॉकर माउंटिंग को चेक कर रहे थे, नीचे चेक कर रहे थे। तो अब बेरिंग उन्होंने चेंज नहीं किया, वारंटी में है, तब भी बोलते हैं जी दोबारा अगर आवाज़ आएगी तो फिर आप आना, फिर चेंज कर देंगे। लेकिन फिलहाल वो जो आवाज़ थी, वो आवाज़ मुझे अभी तक तो फील नहीं हुई। आगे गाड़ी और चलाऊंगा, अगर वो आवाज़ फील होती है या फिर बेरिंग की हमिंग नॉइस अब अंदर आती है तो फिर मैं आपको बताऊंगा। हाँ, मेरा एक सर्विस एक्सपीरियंस कैसा था, मारुति के साथ सर्विस एक्सपीरियंस मेरा अच्छा था। मैं गया तो बहुत जल्दी उन लोगों ने अटेंड किया, अटेंड करते ही एक बंदा तुरंत लग गया, भले वो बात को समझे या ना समझे, लेकिन हाँ अटेंड करने आ गए तुरंत। फिर लेके गए टेस्ट ड्राइव कराने, जैसा भी उनको समझ में आया वो किया, लेकिन ठीक था एक्सपीरियंस। ऐसा कुछ नहीं था कि नहीं कुछ बात को मान ही नहीं रहे हैं, वो कर ही नहीं रहे हैं, या फिर बहुत ज़्यादा आपको टाइम लग रहा है, या फिर कभी ऐसा हो कि आपको वर्कशॉप के अंदर ही नहीं जाने दे रहे हैं। कस्टमर नॉट अलाउ पोस्टर लगा रखा है, लेकिन वहाँ जाने से ऐसा उन्होंने रोका नहीं कि आप देख लो आपके सामने, सेटिस्फाइड हो जाओ, जैसा आपको लगता हो वैसे बताना। और जैसा कि आपको मालूम है गाड़ी वारंटी में है, कोई एक पैसा देने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और फिलहाल इस वीडियो को आज यहीं पे एंड कर देते हैं। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा। मन में कोई भी सवाल हो या फिर कोई सुझाव ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिख के जाएं, या फिर अगर चाहें तो इंस्टाग्राम पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, और एडी को भी अगर चाहें तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। एडी हेलो बोल दो, हेलो, अब बोल दो बाय बाय, बाय बाय। एडी ने कह दिया बाय बाय, बाय। मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।